करे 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 कर अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा। अगर आपको भी ऐसे साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो सबसे पहले गूगल पर जाओ और सर्च करो माई इंस्टेंट। वहां आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। जो भी साउंड आपको पसंद आए उस पर क्लिक करो और उसे सीधा माई फाइल्स में शेयर करके सेव कर लो। वो सेफली सेव हो जाएगा। अगर चाहो और सिंपली इंपोर्ट टैब पर जाना है और उस पर ऑडियो पर क्लिक करना है और माई म्यूजिक में जाकर आपको नीचे मिल जाएगा। अब देख